अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक ड्रिंक शेयर कर रही हूं जो कि विंटर में बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, मतलब हर एज के बंदे के लिए, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, ठीक है, मतलब हर कोई इसको बेफिक्र होकर यूज़ कर सकता है। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है और बहुत ही ज़बरदस्त ड्रिंक है। आपको पता है कि विंटर आ चुका है, हर एक को कफ, फ्लू और जो है वो ठंड लग जाने का जो है बहुत ज़्यादा मसला चल रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं आपके साथ इस ड्रिंक को शेयर करूँ। ये ड्रिंक जो है बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, आप इसको बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हैं। आपको फ़ौरन से ही इसके रिज़ल्ट्स मिलना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। कफ़ के लिए और जो है वो फ्लू के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। बेबीज़ जो जिनको सांस लेने में शुरू में बहुत मसला हो रहा होता है, बहुत छोटे जो बेबीज़ होते हैं 2 to 3 मंथ्स के, आप उनको भी दे सकते हैं, ठीक है, और बड़े बच्चों को भी आप दे सकते हैं। और इवन जो फीडिंग मदर्स हैं, ठीक है, वो भी इस ड्रिंक को जो है वो बेफिक्र होकर यूज़ करें, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। आपने सबसे पहले क्या करना है कि आपने एक बर्तन ले लेना है और उसके अंदर आपने 2 गिलास जो हैं वो पानी के ऐड कर लेने हैं, ठीक है। लो टू मीडियम फ्लेम पे आपने जो है वो इस पानी को जो है वो रखना है, ठीक है, और इसको बॉयल होने देना है। अच्छा जी, तो आपने क्या करना है कि आपने ना इस ड्रिंक को ज़्यादा कोशिश करनी है कि आप नाइट टाइम पे इसको यूज़ करें, ठीक है, क्योंकि उसके बाद बंदा कुछ खाता पीता नहीं है तो वो ज़्यादा इसका असर होता है, ठीक है। यानी कि आप पानी ना पिएं, उसके बाद कोई चीज़ ना खाएं, ठीक है। तो कोशिश करें कि इसको नाइट टाइम पे ही जो है वो यूज़ करें, यानी सोने से पहले जी। तो आपने बबल्स बनने का वेट करना है, ठीक है। जब बबल्स बन जाएंगे, ये देखें, ये बबल्स बनना जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जो है मैं आप क्या ऐड करूँगी, मैं इसके अंदर अपने टेस्ट के मुताबिक जो है वो इसके अंदर शुगर ऐड करूँगी। मैं यहाँ पर गुड़ यानी कि शक्कर ले रही हूँ, ठीक है। अगर आप चाहें तो आप इसके अंदर अपनी मर्ज़ी से जो है वो चीनी डाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप शहद वगैरह यूज़ इसके अंदर करना चाह रहे हैं तो आपको जो है फिर ये करना होगा कि आप जब इस ड्रिंक को बना लेंगे, ठीक है, तो उसके बाद आपने जो है वो थोड़ा-सा जो है वो शहद यानी हनी इसके अंदर ऐड करना। नेक्स्ट चीज़ जो आपने इसके अंदर ऐड कर देनी है वो है जी ये टी है, ठीक है, यानी चाय जिससे हम बनाते हैं वो पत्ती है, ठीक है। उसको मैंने 2 to 3 पिंच आप कह सकते हैं या हाफ़ टी स्पून आप जो है वो इसके अंदर ऐड करेंगे। एक्चुअली बहुत ज़्यादा अगर डाल दो इसको तो बहुत ज़्यादा कड़वी हो जाती है, बहुत ही क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाता है, इसलिए मैंने इतनी ली है। उसके बाद आपने इसके अंदर ऐड करने हैं जी सौंफ, ठीक है। वो मैंने लिए हैं तकरीबन ये देखें 1 to 2 पिंच ही है, ठीक है। उसके बाद आपने इसके अंदर अजवाइन ऐड कर देनी है, वो भी 2 to 3 जो है वो पिंच ही होंगे, ठीक है। उसके बाद ये देखें जी मैंने 2 जो है वो ब्लैक जो बड़ी इलायची होती है, ठीक है। उसके बाद मैंने जो है 2 बड़ी इलायची इसके अंदर डाल देनी है, ठीक है। ये मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया है। आप किसी स्पून की हेल्प से जो है वो इसको अच्छे तरीके से मिक्स करें, ठीक है, और आप इसको मीडियम फ्लेम पे बनने के लिए छोड़ देंगे। मैंने एक कप ले लिया है और उसके अंदर मैंने एक जो है वो एग ले लिया है। ये मैंने देसी अंडा लिया है, ठीक है। आप भी जो है वो देसी अंडा कोशिश करेंगे लें, ठीक है। देसी अंडा जो है वो आपको सर्दी से ज़्यादा महफूज रखता है, ठीक है। उसके जो फ़ायदे हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर जो है वो देसी अंडे को ही यूज़ किया है। क्योंकि मैंने एक बड़े साइज़ का कप यूज़ किया है, इसलिए मैंने एक पूरा अंडा जो है वो इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसकी क्वान्टिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसका कोई इशू नहीं है। उसके बाद जी आपने क्या करना है कि आपने फ्लेम को बिल्कुल बंद कर देना है, ठीक है। आपका जो ड्रिंक है वो रेडी हो चुका है, ठीक है। ये कहवा जो है वो रेडी हो चुका है। आप जो है वो इसको स्ट्रेनर की हेल्प से स्ट्रेन करके, तो मतलब उसी कप के अंदर जिसके अंदर मैंने अंडा डाला था उसी के अंदर जो है मैं इसको स्ट्रेन कर रही हूँ, ठीक है। ये देखिए मैंने इसको स्ट्रेन कर लिया है और अब जो है वो आपका ड्रिंक जो है वो रेडी हो चुका है। अब इस स्टेप पे आके वो लोग जिन्होंने पहले शुगर ऐड नहीं की थी, ठीक है, तो वो क्या करेंगे कि वो इस स्टेप पे आके हनी को ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। जितना वो टेस्ट जो है वो उनको अच्छा लगता है तो उसके मुताबिक वो ऐड कर सकते हैं। अगर यूज़ की बात की जाए कि आपने इसको पीना किस तरीके से है, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि आप जो है वो हर एज के बेबी को ये दे सकते हैं, ठीक है। अगर बहुत छोटे बेबीज़ हैं, ठीक है, यानी कि 1 to 2 मंथ का बेबी है कोई, तो आपने क्या करना है कि उसको बिल्कुल ही जो है वो जो टीस्पून है आपने उसके अंदर जो है वो इसको पिलाना है। और अगर थोड़ा बड़ा बेबी है तो 1 टेबल स्पून जो है वो आप कर दें। इससे आहिस्ता आहिस्ता जो है इसकी मिकदार को आप बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। तो ये जो है वो इस तरीके से आपने इसको यूज़ करवाना है। तो वो मदर्स जो फीड करवाती हैं अपने बेबी को, ठीक है, वो कोशिश करें कि अपने कपड़ों को जो है वो गीला ना होने दें, ठीक है। ठंडे पानी में अगर वो जो है वो कपड़े धोती हैं या बर्तन धोती हैं, ठीक है, तो उनको चाहिए कि वो जो है इस चीज़ में बहुत ज़्यादा एहतियात करें, ठीक है। और अगर जब भी वो कपड़े धोएं या जब मतलब उनको सर्दी लग रही हो, ठंड लग रही हो, तो अपने बच्चे को कभी भी फीड ना करवाएं उस टाइम पे। इस तरीके से जो बच्चा है वो भी बीमार हो जाता है, उसको ठंड लग जाती है। तो उससे पहले आप उसको अपने बेबी को फीड करवाने से पहले आप जो है वो ये ड्रिंक यूज़ करें, ठीक है, या एक बॉयल एग ले लें।
उससे जो है वो बेबी को भी जो है वो जो ठंड है वो नहीं लगेगी और वो भी बीमार नहीं होगा और आपके लिए भी बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो इसके अलावा भी अगर आपको नॉर्मल रूटीन में जैसे विंटर चल रहा है और अगर आपको फ्लू है, कफ़ है या कोई भी प्रॉब्लम है तो आप जो है इस ड्रिंक को यूज़ कर सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, ठीक है। और आप देखेंगे कि आप जो है 1 या 2 बार ही जब इस ड्रिंक को आप लेंगे तो आपको खुद ही इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो देखने को मिलेंगे, जो पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स हैं, जो 100 तो आपको इसके 100% रिजल्ट्स जो हैं वो देखने को मिलेंगे, ठीक है जी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप कि आप सब के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी और अगर आप इसको ड्रिंक को बनाएं, यूज़ करें तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज के ड्रिंक आपके लिए कितना फ़ायदेमंद साबित हुआ, ठीक है, ताकि जो और आने वाले लोग हैं उनकी भी हेल्प हो सके और वो भी इस ड्रिंक को जो है वो यूज़ कर सकें जी। तो अब मैं मिलूँगी आपके साथ अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखिएगा अपना ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।